बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हफ्ता 3 जुलाई शाम रात और सुबह तक मुल्क के मुख्तलिफ बालाई, वस्ती और बाज़ जनूबी इलाकों में मानसून की तूफ़ानी बारिशों के हवाले से इंतहाई अहम अलर्ट आपके साथ शेयर करूँगा। नाज़रीन, गुज़श्ता रात भी शुमाल मशरक़ी पंजाब में शदीद तूफ़ानी आंधी ने तबाही मचा दी और काफ़ी ज़्यादा जानी और माली नुकसान हुआ। नाज़रीन, हमारा काम है मौसमियाती सूरत हाल देख कर आपको अपडेट करना। अल्लाह हम सब के जान माल की हिफाजत फरमाए, आमीन। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त शदीद गरज चमक और आंधियों के तूफ़ान बलूचिस्तान और पंजाब के वस्ती इलाकों में तश्कील पा चुके हैं, जिनके बायस आज रात और कल सुबह 4 जुलाई इतवार तक पंजाब के बहुत सारे इलाकों, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश या यालाबारी का इम्कान है। नाजरीन, एक मरतबा फिर से पंजाब और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद तूफ़ानी आंधी और शदीद मौसमी हालात पैदा हो सकती हैं, इसलिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाएँ। आइंदा 24 से 48 घंटों के दौरान सुबह सिंध के चांदिक मगरबी और बालाई इलाकों में भी गरज चमक और आंधी के साथ बारिश का इम्कान बन सकता है।